ये एक खूबसूरत शहर है। ओ नो, ये क्या हो रहा है? आज तक कई शहर भी हुई। ये अर्थक्वेक है, ये ज़लज़ला अर्थक्वेक है यहाँ पर। रुको रुको, मदद करो हमारी। अर्थक्वेक हो रहा है। ओ नो, ये क्या हो गया इस शहर में? इतने खूबसूरत शहर में अर्थक्वेक आने की वजह से सारी गाड़ियाँ और ये शहर बर्बाद हो गया है। क्या आप मेरी मदद करेंगे इस शहर को दोबारा ठीक करने में? अच्छा, आप मेरी मदद कर रहे हैं, ठीक है। चले आए मिलकर इस शहर को ठीक करते हैं। सबसे पहले तो हमें इन गाड़ियों को सही जगह पर लगाना होगा। तो सबसे पहले हम क्रेन बुलाकर इन गाड़ियों को सीधा करते हैं। चलें क्रेन मंगवाते हैं। हाँ, तो हमने कॉल कर कर मंगवा लिया है। ये देखें, वो गाड़ी आ रही है। चलें अब एक एक करके इनको ठीक करते हैं। सबसे पहले इस गाड़ी को यहाँ से निकालते हैं। तो हमने इस गाड़ी को निकाल दिया है। अब इस गाड़ी को सीधा करते हैं। ये गाड़ी भी हो चुकी है। अब इसको करते हैं, अब इसको सीधा करते हैं। टर्टल बेचारा इसके अंदर दब चुका है, हमें इसको सेफली निकालना होगा। चले मेरी मदद करें। चले सबसे पहले इस गाड़ी को हम हटाते हैं। ये गाड़ी हट चुकी है। अब हम इस कार को उठाएंगे। हमने इसको निकाल लिया है। अब देखते हैं कि टर्टल ठीक है। ओह नो, टर्टल के शेल पर तो चोट लगी है। चलें इसको दोबारा हम पानी में डाल देते हैं। चलो टर्टल जाओ। देखिए टर्टल जा रहा है। टर्टल पानी में जा चुका है। चलें अब हम बाकी चीज़ों को ठीक करते हैं। चलें अब देखें, हमने गाड़ियों को सीधा कर लिया है। अब इनको स्टार्ट कर सीधी जगह पर लगाते हैं। चलें इस गाड़ी को हम वापस लेकर जाते हैं। इसको हम गिराज में खड़ा करना चाहिए। हमने इसको गिराज में खड़ा कर दिया है। अब चलते हैं दूसरी गाड़ी को लेने। अब इसको हम खड़ा करते हैं। इसका टायर में हवा। अब इसको खड़ा करते हैं। ओह नो, इसका तो टायर नहीं है, तो हमें अपनी क्रेन से इसको लेकर जाना होगा। चलिए अब इन सबको अपनी जगह पर लगाते हैं। देखें ये गाड़ियाँ अपनी जगह पर लग चुकी हैं। इसको इधर खड़ा कर देते हैं हम। ओह नो, डायनासोर बाहर निकल गया, उसका केस टूट गया होगा। चले हम डायनासोर को वापस बोलते हैं। डायनासोर आप वापस चले जाएं। अच्छा डायनासोर प्लीज़ आप वापस चले जाएं। डायनासोर चले हम डायनासोर को वापस भेजते। डायनासोर आप हमारी बात मानने वापस चले जाएं। तो मुझे क्या मिलेगा? मैं आपको खाना दूंगा मीट से। ठीक है मैं वापस जा रहा हूँ। ओके डायनासोर वापस जाएं। देखिए डायनासोर कितने अच्छे हैं, वो चले गए। ये देखें हमारा सिटी दोबारा से ठीक हो गया। वैसे ही थैंक यू, आप लोगों ने हमारी मदद की। चलें मिलते हैं न्यू एपिसोड में। अल्लाह हाफिज़।